अरे वाह, मम्मी और पापा बैठे बैठे चिकन खा रही है। एक काम करता हूँ, मम्मी का चिकन चुरा लेता हूँ। हाँ, ये तो कमाल हो गया, मुझे तो पता भी नहीं था चिकन इतना स्वादिष्ट होता है। चलो यार, ये चिकन तो खा लिया, अब ये हड्डी पापा के बर्तन में रख देता हूँ, फिर सारा इंजन पापा के ऊपर पड़ेगी। ये लो, रख दिया। चलो अब जल्दी से कल्टी मार लेता हूँ। अरे वाह यार, ये रसियन लड़कियाँ क्या कमाल की डांस करती हैं। काश एक बार मिल जाए तो मजा आ जाए। अरे यार, मेरे चिकन किधर है? कमीने कहीं का तूने मेरे चिकन खा लिया। अरे मैं तो शाकाहारी हूँ, कैसे खाऊंगा मैं? झूठ बोलते हो, मेरे लिए नया चिकन लाके दो वरना अच्छा नहीं होगा। अरे दोस्तों, इस चालाक टॉमी के लिए प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना।